गर्मियों के मौसम में आपको ठंडा पानी पीने से सरद गर्म की समस्या हो जा रही है, यानी कि ठंडी लग जा रही है और उसके कारण कफ एंड कोल्ड हो जा रहा है, बुखार हो जा रही है, तो इसके लिए आप होम्योपैथिक मेडिसिन एकोनाइट 200 का यूज़ कर सकते हैं। एकोनाइट 200 की दो दो बूंदें सुबह और शाम को 3 दिन तक यूज़ करें। आप देखेंगे कि आपको जो सरद गर्म लग गया है, ठंडी गर्म लग गई है, ठंडा पानी पीने से गर्मियों के मौसम में वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।